नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर प्रांजलि आपको बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, ठंड आ चुकी है। ठंड आते ही हमारे घर में बहुत सारी बीमारियाँ दस्तक देने लग जाती हैं। सर्दी, ज़ुकाम, खांसी, बहुत सारी न जाने कितनी बीमारियाँ। और हमें पहले से ही टेंशन होनी शुरू हो जाती है कि अरे अब तो बच्चे बीमार पड़ने लग जाएंगे और ये ऐसा। तो अगर आपके घर में भी इन बीमारियों की परेशानी बार बार आती रहती है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है कि इस वीडियो में मैं आपको 3 ऐसी मेडिसिन्स बताऊंगी जिसके कॉम्बिनेशंस प्रिपेयर करके आप बहुत ही जल्दी रिलीफ पा सकते हैं। दोस्तों, ऐसे तो कफ बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, मैं उसके कुछ और भी सेपरेट वीडियोज़ बनाऊँगी, बट इमीडिएट जो रिस्पॉन्स चाहिए आपको खांसी में रिलीफ के लिए, इसके लिए मैं आपको एक कॉम्बिनेशन प्रिपेयर करके बताऊँगी और इस कॉम्बिनेशन को आप यूज़ करके बहुत ही जल्दी आराम पा सकते हैं। दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं। अब मैं आपको उस कॉम्बिनेशन के बारे में बताऊंगी कि कौन कौन सी मेडिसिन मैं इस कॉम्बिनेशन में यूज़ करने वाली हूँ। इसमें 3 बहुत ही इंपॉर्टेंट रेस्पिरेटरी ट्रबल की मेडिसिन यूज़ हैं, जिनके नाम हैं र्यूमेक्स मदर टिंचर, स्टिक्टा पी मदर टिंचर एंड नंबर 3 सिनेगा मदर टिंचर। ये तीनों ही मेडिसिन इतनी अच्छी हैं रेस्पिरेटरी ट्रबल्स के लिए। ये मेडिसिन उन सिचुएशन में यूज़ की जाती है जब आपको ऐसा लग रहा हो कि कफ बिल्कुल अंदर सीने में भरा हुआ है, लेकिन आप जब खांस रहे हैं तो बहुत थोड़ा सा या एकदम भी कफ बाहर नहीं निकल रहा हो। आप अगर स्टेथोस्कोप से डॉक्टर से चेक कराएंगे तो अंदर से साउंड जो है स्प्यूटम साउंड आपको सुनाई देगा, घड़ घड़ का साउंड आएगी। तो ऐसी सिचुएशन में आप इन 3 मदर टिंचर को मिलाकर इनका उपयोग करें। दोस्तों, आपको बहुत ही जल्दी आराम मिलेगा। अब मैं इन मेडिसिन के बारे में भी थोड़ा डिटेल से बता देती हूँ कि मेडिसिन कौन सी मेडिसिन के क्या स्पेसिफिक कैरेक्टर्स हैं। सबसे पहले अगर मैं रूमेक्स की बात करूँ तो रूमेक्स बहुत ही अच्छी रेस्पिरेटरी ट्रबल की मेडिसिन है। रूमेक्स में क्या है, हमेशा वो लोग बहुत सेंसिटिव होते हैं जिनको वेदर चेंजेस से बहुत प्रॉब्लम होती है कि थोड़ा सा भी वेदर चेंज हुआ, थोड़ा सर्द गर्म हुआ, तुरंत उनको खांसी पकड़ लेती है। दोस्तों, उनको जो कफ होगा बहुत ड्राई होगा, जिसकी वजह से उनको गले में खराश और ये लग रही होगी, कफ बाहर नहीं निकल रहा होगा, लेकिन उनको ऐसा लग रहा होगा बिल्कुल जमा जमा सा है कफ। दोस्तों, नंबर 2 हम बात करेंगे सिनेगा के बारे में। सिनेगा बहुत अच्छी रेमेडी है। इसमें स्पेशली जो रेस्पिरेटरी ट्रबल में बहुत अच्छी यूज़ होती है। इवन हम लोग इसको अस्थमेटिक सिचुएशन में भी यूज़ करते हैं। इतना कफ होने लगता है कि थ्रोट ऐसा लगता है पेशेंट को कि बिल्कुल नैरो हो रहा है, उसको ब्रीथ करने में भी प्रॉब्लम लग रही है। साथ ही साथ ड्राई हैकिंग कफ होगा, ऐसा लग रहा है बिल्कुल आवाज़ चली जाएगी, मतलब या खांसते खांसते गले में खराश होती जा रही है, बोल नहीं पा रहा है पेशेंट। ऐसे में सिनेगा मदर टिंचर बहुत ही यूज़फुल होती है। दोस्तों, नंबर 3 हम बात करेंगे स्टिक्टा पी के बारे में। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट रेस्पिरेटरी ट्रबल मेडिसिन है। इसमें जो पेशेंट को कफ होगा वो ड्राई हैकिंग कफ होगा, स्पेशली जब वो लेटा हुआ है तब उसको ज़्यादा परेशानी बढ़ने लगती है। दोस्तों, जो नाइट एग्रोवेशन मिलता है कि नाइट में प्रॉब्लम बढ़ी हुई है, इवनिंग में प्रॉब्लम बढ़ी हुई है। तो ये तीनों ही मेडिसिन हमारे रेस्पिरेटरी ट्रबल्स के लिए बहुत ही अच्छी हैं। तो इन तीनों मेडिसिन को आप इक्वल क्वांटिटी में, मैं सारी मेडिसिन के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिटेलिंग दे दूंगी। आप जैसे सपोज आपने एक ये बॉटल ली, इस बॉटल में आपको तीनों ही मेडिसिन के इक्वल क्वांटिटी मिलानी है। आप कोई भी एक खाली फॉयल ले लें, आप किसी भी होम्योपैथिक शॉप से एक स्टेरलाइज बॉटल ले लें और उस बॉटल में आप इन तीनों ही मदर टिंचर ये तीनों ही मदर टिंचर आप किसी अच्छे ब्रांड का खरीदें। मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप रैकवेक, श्वाबे, इन सब श्वाबे या WSI उसको बोलते हैं, इन सब ब्रांड्स के खरीदें, या फिर SBL की भी ठीक होती हैं। तो इन सब में से किसी की भी आप ले सकते हैं। उन बॉटल्स को आप ले आएँ और एक खाली बॉटल लाएं और उसमें उन तीनों की ही सेम क्वांटिटी मिला लें। अगर आपको मिलाने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप उन तीनों बोतल को ले आएँ और आप लगभग 1/4 पानी, मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगी कि आप प्लीज़ स्टील के बर्तन का यूज़ ना करें। कभी कभी मेडिसिन का ऐसा होता है कि वो रिएक्ट करती हैं या स्टील और मेटल के साथ, तो मैं यही बोलूँगी कि आप कांच के बर्तन ही प्रेफर करें या सेरेमिक बोल्स प्रेफर करें। तो 1/4 कप आप थोड़ा सा हल्का ल्यूक वार्म पानी ले लें, हल्का सा गुनगुना पानी ले लें और उसमें इन तीनों की 5-5 बूंद डाल लें
और उसको आप पी लें दोस्तों। अगर सिम्टम बहुत ज़्यादा हैं, मतलब आपको बहुत ही ज़्यादा चेस्ट कंजेशन है, साउंड बहुत ज़्यादा घड़ घड़ जैसा साउंड आ रहा है, तो मैं ये बोलूँगी कि आप इसको एवरी 2 आवर भी ले लें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप हर 2-2 घंटे पे उसको रिपीट करें। जब सिम्टम्स थोड़े से बेटर हो जाएंगे, मेरे ख्याल से 3 से 4 बार लेने के बाद आपको बहुत हद तक रिलीफ लगने लगेगा। तो जब सिम्टम थोड़े इम्प्रूव हो जाए, फिर नेक्स्ट डे से आप उसको 4 बार लें, सुबह दोपहर शाम रात, फिर धीरे धीरे करके आप उसको 3 बार कर लें। और ऐसे करके दोस्तों आपकी 3 से 4 दिन में काफ़ी हद तक आपका कफ ठीक हो जाएगा दोस्तों। आज मैंने एक बहुत छोटा सा कॉम्बिनेशन आपको बताया है। मैं नेक्स्ट कुछ वीडियोस और बनाऊंगी जिसपे मैं कफ के बारे में और अच्छे से आपको इन्फॉर्मेशन दे सकूं। आपको अगर बस आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ नीचे सब्सक्रिप्शन बटन दिया हुआ है, उसको सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें, शेयर कर दें। और अगर आपको मेरे सुझाव अच्छे लगे हों तो कृपया मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। थैंक यू सो मच।